तो जैसे कि आज हम लोग इस वीडियो में स्क्रीनशॉट साउंड को या फिर उस आवाज़ को हम लोग इस वीडियो में बंद करके आप सभी को दिखाएँगे। जैसे कि आप लोग अपना सेटिंग ऑन करना, सेटिंग ऑन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफ़ेस खुलकर आएगा। फिर यहाँ सर्च बार में लिखना फिंगर, फिंगर लिख के सर्च मारते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफ़ेस खुलकर आएगा। यहाँ पे देखिए सबसे नीचे लिखा है 3 फिंगर स्वाइप डन। फिर हम लोग उस 3 फिंगर स्वाइप डन के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफ़ेस खुलकर आएगा। फिर यहाँ पे देखिए आप लोग स्क्रीनशॉट साउंड का आवाज़ अगर बंद करना चाहते हैं तो हम लोग उस ऑप्शन को बंद कर देंगे। तो हमारा जो है स्क्रीनशॉट साउंड का आवाज़ जो है बंद हो जाएगा। फिर हम आप सभी से अगले वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।